हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग। स्वागत है आपका हमारी आज की हिंदी की क्लास में। तो आज हम करेंगे हिंदी पाठ्य पुस्तक 4 का अध्याय 9 शिष्टाचार निबंध। तो बच्चों आज हम पढ़ेंगे शिष्टाचार के बारे में निबंध। अध्ययन से पूर्व, बिफोर स्टडी। शिष्ट कार्यों की पहचान कर चित्रों पर सही और गलत का चिन्ह लगाइए। तो बच्चों हमें यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दे रखी हैं जहाँ पे कुछ ना कुछ एक्टिविटी हो रही है, कुछ ना कुछ प्रक्रिया हो रही है। हमें बताना है वो शिष्ट व्यवहार है या नहीं है, और अगर है तो उस पर करेंगे हम राइट टिक, और नहीं है तो उस पर करेंगे हम रॉन्ग टिक। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ बच्चे हैं वो आइसक्रीम्स खा रहे हैं, और साथ में जो है आइसक्रीम के जो रैपर्स हैं वो वहीं फेंक रहे हैं गार्डन में। क्या ये सही है? नहीं, ये गलत है। हमें कभी भी कूड़ा ऐसे नहीं फेंकना चाहिए, तो हम रखेंगे क्रॉस का निशान। दूसरी पिक्चर में आप देख सकते हैं कि एक छोटा बच्चा एक बड़े आदमी से जो है बहस कर रहा है। क्या हमें अपने से बड़ों से बहस करनी चाहिए? नहीं, हमें अपने से बड़े से किसी से भी बहस नहीं करनी चाहिए। बच्चों इस पिक्चर में आप देख सकते हैं एक आदमी जो कि खुले मैदान में डस्टबिन में थूक रहा है। क्या हमें ऐसा थूकना चाहिए? नहीं, ये गलत है, हमें नहीं थूकना चाहिए। बच्चों आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ बच्चे जो है प्लांट लगा रहे हैं, पौधे को जो है लगा रहे हैं जमीन में। क्या ये सही है? जी हाँ, हमें पौधे लगाने चाहिए। बच्चों यहाँ पे आप देख सकते हैं दो बच्चे आपस में झगड़ रहे हैं, उन्हें चोट भी आ गई है। क्या ये सही है? नहीं, ये गलत है। बच्चों आप इस पिक्चर में देख सकते हैं एक बच्चा अपने कुत्ते को जो है पार्क में पॉटी करवा रहा है। क्या ये सही है? ये गलत है। तो बच्चों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे दो आदमी हैं जो कि ऐसे थूक रहे हैं कहीं भी जमीन पर। क्या ये सही है? नहीं, ये गलत है। यहाँ लगाएंगे हम क्रॉस का चिन्ह। बच्चों आप यहाँ पे देख सकते हैं दो बच्चे जो है कूड़ा डस्टबिन में डाल रहे हैं। क्या ये सही है? जी हाँ, हमें कूड़ा डस्टबिन में ही डालना चाहिए, तो ये सही है। तो बच्चों आप यहाँ पे देख सकते हैं एक लड़का जो है एक छोटे लड़के को धक्का दे रहा है। क्या ये सही है? नहीं, ये गलत है। बच्चों आप यहाँ पे देख सकते हैं दो छोटे बच्चे हैं जो उनसे बड़े जो दो लोग खड़े हैं उनको नमस्ते कर रहे हैं, प्रणाम कर रहे हैं। क्या ये सही है? जी हाँ, हमें अपने से बड़ों को प्रणाम करना चाहिए, उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। बच्चों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो बच्चे जो है फूलों को तोड़ रहे हैं। क्या ये सही है? ये गलत है, हमें फूलों को बिना वजह के नहीं तोड़ना चाहिए। तो बच्चों आप यहाँ पे देख सकते हैं एक बच्चा अपने डॉगी के साथ है और वो टहल रहा है। तो क्या हमें अपने डॉगी को रोज टहलाना चाहिए? जी हाँ, आपने पाला है तो आपको टहलाना भी उसे चाहिए, तो ये है सही। कहानी परिचय, स्टोरी प्रीव्यू। शिष्टाचार जीवन का दर्पण है, इसी के माध्यम से मनुष्य को समाज में प्रतिष्ठा बढ़ती है। शिष्टाचार बच्चों एक दर्पण है, और शिष्टाचार से ही क्या है, मनुष्य की जो है समाज में प्रतिष्ठा बनती है या बढ़ती है। कठिन शब्द, डिफिकल्ट वर्ड्स। शिष्टाचार, विनम्रता, अशिष्टता, अशिष्ट, अनुशासन, विनीत, स्नेह। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। समाज में सभ्य नागरिकों के रूप में व्यवहार करना शिष्टाचार है। जीवन में शिष्ट व्यवहार का महत्व बताया गया है। तो बच्चों मनुष्य क्या है, हम लोग क्या हैं? हम एक सामाजिक प्राणी हैं, और हमें जो है अपना व्यवहार कैसा रखना चाहिए? शिष्ट रखना चाहिए। और शिष्टाचार का मनुष्य के जीवन में बहुत ही महत्व है। मेरे पड़ोस में दो बच्चे रहते थे, नाम था सोनू और रमन। सोनू कभी कभी मुझसे मिलने पार्क में आया करता था। पहले हाथ जोड़कर नमस्ते करता, फिर दादाजी पुकार कर पास आकर बातें करता था। लेकिन रमन दूर से ही आवाज करता हुआ आता और बिना अभिवादन किए निकल जाता था। आसपास के सभी लोग सोनू की तारीफ करते थे, परंतु रमन का व्यवहार सबको अनुचित लगता था। वह पढ़ने लिखने में और स्वास्थ्य की दृष्टि से सोनू की अपेक्षा बेहतर था, लेकिन शिष्ट व्यवहार में सदैव पीछे रहता था। तो बच्चों यहाँ पे एक सोनू और रमन नाम के लड़के की बात हो रही है कि
वो अपने मित्र से मिलने कैसे जाते थे। सोनू पहले उसे हाय करता था, फिर दादाजी के पास जाता था, नमस्ते करता था, उनसे कुछ बातें करता था। लेकिन जो रमन है वो दूर से ही आवाज लगाता था, ना ही वो दादाजी को नमस्ते करता था। तो इसी वजह से क्या है, सोनू की सभी लोग तारीफ करते थे, क्योंकि वो बड़ों का आदर करता था, उनसे विनम्रता से बात करता था। वहीं रमन को जो है वो अनुचित व्यवहार का समझते थे। रमन पढ़ाई में और स्वास्थ्य के मुकाबले सोनू से काफी बेहतर था, लेकिन सोनू शिष्टता में जो है रमन से काफी आगे था। समाज में सभ्य बने रहने के लिए शिष्टाचार के नियम अवश्य जान लेने चाहिए। इन्हें अपने जीवन में भी सम्मिलित करना चाहिए। यह भी ध्यान रखना चाहिए कि अलग अलग समाज में शिष्टाचार के नियम अलग अलग हैं। तो बच्चों, हमें समाज में सभ्य बने रहने के लिए जो है अच्छे शिष्ट व्यवहार को अपनाना चाहिए, और ये भी ध्यान रखना चाहिए कि अलग अलग समाज में जो है अलग अलग तरह के शिष्टाचार होते हैं। जैसे विनम्रता। शिष्टाचार का सबसे बड़ा गुण है विनम्रता। हमारी वाणी में और हमारे व्यवहार में विनम्रता घुली होनी चाहिए। किसी बड़े व्यक्ति के लिए आप आपका शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, एवं स्वयं से छोटे तथा समान स्तर के व्यक्तियों के लिए तुम्हें या तुम या आपका भी प्रयोग करना चाहिए। किसी भी बात का उत्तर ऐसे नहीं होना चाहिए कि सुनने वालों को लगे कि कठोर वाणी का प्रयोग किया जा रहा है। तो बच्चों, शिष्टाचार में जो सबसे बड़ा गुण है वो सबसे बड़ा गुण है विनम्रता। यानी कि हमारी वाणी में, हमारे व्यवहार में मिठास घुली होनी चाहिए। हमें हमेशा मीठा ही बोलना चाहिए, विनम्रता से बोलना चाहिए। अगर कोई हमसे बड़ा है उसके लिए आप, आपका, आपको का हम प्रयोग करते हैं, और अगर हमसे छोटा है या हमारे बराबर का है तुम, तुम्हें, तुम्हारा का प्रयोग करते हैं। हमें जो है सभी को ही आदर देना चाहिए। विनम्रता केवल बड़ों के प्रति नहीं बरतनी चाहिए, बल्कि बराबर वालों तथा अपने से छोटों के प्रति भी नम्रता और स्नेह का भाव होना चाहिए। सभी से बोलते समय हमारी वाणी में मिठास रहनी चाहिए, कटुता या कर्कशता नहीं होनी चाहिए। अपने यहाँ किसी के आने पर हमको उसका स्वागत प्रसन्नता एवं संतोष से करना चाहिए। बड़े व्यक्तियों के बैठने के बाद ही हमें बैठना चाहिए। तो विनम्रता हमें सिर्फ बड़ों के लिए नहीं, अपने से छोटों और अपनों से बराबर के साथ वाले लोगों के लिए भी रखना चाहिए। उनके साथ भी हमें आदर के साथ बात करनी चाहिए। अगर हमारे घर पे कोई आता है तो उसका प्रसन्नता से ही स्वागत करना चाहिए। अपनों से बड़ों को अगर आप खड़े देखते हैं तो पहले उन्हें बैठाना चाहिए, फिर आपको बैठना चाहिए। हम अक्सर देखते हैं कि पार्क एक ऐसा स्थान होता है जहां प्रत्येक वर्ग के लोग खेलने, योगा करने, मित्रों से मिलने, निजी पशुओं को घुमाने व स्वयं घूमने के लिए एकत्रित होते हैं। मगर पार्क में कूड़ा करकट फैलाना, पशुओं को शौच कराना, धक्का मुक्की करना शिष्टता के विरुद्ध है। हमें पार्क संबंधी कुछ नियमों को अपनाकर अपनी शिष्टता दर्शानी चाहिए। तो बच्चों, पार्क एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे हर वर्ग के लोग आते हैं। छोटे, बड़े, बूढ़े, जवान सारे आते हैं। अलग अलग तरह के खेल खेलते हैं, योगा करते हैं, कोई रनिंग करता है, कोई कुछ करता है, और साथ ही कुछ लोग अपने जानवरों को भी लेके आते हैं और वहीं पे जो है शौच करवाते हैं। तो बच्चों, ये जो है एक अच्छा व्यवहार नहीं है। अगर हम पार्क में जाते हैं तो वहाँ के भी कुछ नियम होते हैं जिन्हें हमें फॉलो करना चाहिए। महिलाओं के प्रति हमारे व्यवहार में और भी विनम्रता का होना आवश्यक है। बस या रेल में हमें महिलाओं को खड़ा देखकर उन्हें अपनी सीट देना शिष्ट व्यवहार का उदाहरण है। तो बच्चों, महिलाएं जो होती हैं उनके लिए हमारे मन में और भी विनम्रता होनी चाहिए। अगर कहीं बस, ट्रेन या किसी भी जगह पे आप महिलाओं को खड़े होते देखते हैं तो उन्हें जो है अपनी सीट दे देनी चाहिए। अपने से बड़े व्यक्तियों के आगे चिल्लाकर बोलना या ठहाका लगाकर हंसना अनुचित माना जाता है। उसी प्रकार बड़े बुजुर्गों के साथ चलते समय उनके आगे चलने लगना भी अशिष्टता है। तो बच्चों, अपने से बड़ों के साथ चिल्लाकर बात करना या ठहाका लगा के हंसना भी अशिष्टता का व्यवहार है। और यदि आपसे बड़ा कोई आपके आगे चल रहा है, उन्हें क्रॉस करते हुए अगर आप आगे जाते हैं तो वो भी गलत है। हाँ, उनके लिए झट से आगे होकर दरवाजा खोल देना या फिर राह दिखाना
शिष्ट व्यवहार है। विनम्रता और दीनता में अंतर है। तो बच्चों, अगर आपके कोई बड़े हैं, उनके लिए घर का दरवाजा खोलना या गाड़ी का दरवाजा खोलना, ये सारा शिष्टता का व्यवहार है, यानी कि आप उन्हें इज्जत दे रहे हैं। लेकिन बच्चों, विनम्रता और दीनता में जो है अंतर है। विनम्र होते हुए भी हम अपने स्वाभिमान की रक्षा कर सकते हैं। विनम्र व्यवहार का अर्थ चापलूसी नहीं है। अगर कभी यह महसूस हो कि जिनके प्रति हम विनीत हैं वह हमारा तिरस्कार कर रहा है, तो उनकी कृपा प्राप्त करने की चेष्टा नहीं करनी चाहिए। तो बच्चों, विनम्र होते हुए भी हम अपने स्वाभिमान की रक्षा कर सकते हैं। विनम्र होने का मतलब ये नहीं होता कि आप चापलूस हैं या किसी को मक्खन लगा रहे हैं। और यदि आपका व्यवहार देखकर कोई आपका तिरस्कार करता है, आपको दीनहीन की भावना से देखता है, तो ऐसे लोगों को जो है एंटरटेन या फिर उनकी कृपा प्राप्त करने की हमें कोई कोशिश नहीं करनी चाहिए। अगर वह हमें दीनहीन समझकर हमारे प्रति नकारात्मक रूप से दया भाव रखने की चेष्टा कर रहा है, तो हमें ऐसी कोशिश से दूर रहना चाहिए। अगर बच्चों, सामने वाला हमें दीनहीन समझकर हमारे ऊपर जो है नकारात्मक रूप से जो है हमें दया भावना दिखाने की कोशिश कर रहा है, हमें बेचारा समझ रहा है, तो हमें ऐसी कोशिशों से भी दूर रहना चाहिए। शिष्टाचार का दूसरा गुण है दूसरों की निजी बातों में दखल न देना। हर व्यक्ति का अपना एक निजी जीवन होता है, इसलिए हमें अकारण किसी से उसका वेतन, उम्र, जाति, धर्म आदि पूछने से बचना चाहिए। यदि कोई कुछ लिख रहा है तो झांक झांक कर उसे पढ़ने की चेष्टा करना शिष्टाचार के विरुद्ध होता है। किसी के घर या दफ्तर जाने पर उसकी वस्तुओं को बिना पूछे उलटना पुलटना अशिष्टता है। तो बच्चों, शिष्टता का दूसरा गुण है दूसरों की निजी बातों में दखल ना देना, यानी कि हमें दूसरों की निजी बातों में दखल नहीं देना चाहिए। हर किसी का निजी जीवन होता है, अपनी प्राइवेसी होती है। हमें उनसे उनकी उम्र या उनकी वेतन या फिर उनके राज जानने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। यदि कोई कुछ लिख रहा है, उस पे भी हमें ताका झाकी नहीं करनी चाहिए। अगर हम किसी के घर जाते हैं और उनकी अनुपस्थिति में हमें उनके सामान को इधर उधर पलट छलट कर नहीं देखना चाहिए, वो गलत है। संबोधन: किसी का नाम लेने या लिखने के पहले श्री, श्रीमती या कुमारी लगाना अच्छी बात है। कुछ लोग इनके स्थान पर पंडित, डॉक्टर, बाबूलाल, मियां, मिर्जा आदि लगाते हैं। इसी प्रकार कुछ लोग नाम के बाद जी लगाते हैं। यदि हम किसी को इस तरह संबोधित ना भी कर पाए तो हमें सदैव आप कहकर पुकारना चाहिए। तो बच्चों, जब भी हम किसी का नाम लेते हैं तो हम उसके आगे श्री, श्रीमती या कुमारी लगाते हैं। ये एक अच्छी बात होती है। बहुत सारे लोग जो हैं डॉक्टर, बाबूलाल, मियां भी लगाते हैं, और साथ ही बहुत सारे लोग जो हैं किसी के नाम के पीछे जी भी लगाते हैं। ये एक अच्छी बात होती है। सामने वाले को अच्छा लगता है, ऐसा प्रतीत होता है कि हम उनकी इज्जत कर रहे हैं। और अगर आप ये सब भी नहीं कर सकते तो आपको जो है आप कहकर उन्हें बुलाना चाहिए। धन्यवाद: यदि कोई हमारे लिए कष्ट उठाता है और हमारी सहायता करता है तो उन्हें धन्यवाद देना चाहिए। तो बच्चों, कोई हमारी मदद करता है, हमारे लिए कष्ट उठाता है, प्रॉब्लम में पड़ता है, तो हमें उसे हमेशा थैंक यू या धन्यवाद जरूर करना चाहिए। भोजनावसर पर दूसरों के साथ भोजन करते समय विशेष सावधानी बरतनी चाहिए। हमें खाने में अधीरता नहीं दिखानी चाहिए। चबाते समय मुंह से आवाज करना अच्छी बात नहीं। अगर घर में कोई अतिथि आ जाए तो उनके लिए रुचिकर भोजन परोसना चाहिए। मेहमानों के खाने के बाद भी उनके बर्तन अनावश्यक भोजन परोस देना उचित नहीं है। तो बच्चों, कुछ ऐसे शिष्ट भी हैं जो हमें खाते समय ध्यान रखने चाहिए, जैसे कि मुंह से आवाज नहीं निकालनी चाहिए। किसी दूसरे के आगे जो है जल्दी जल्दी इस तरह से नहीं खाना चाहिए। अगर कोई मेहमान हमारे घर में आता है तो उसे जो है बहुत ही प्रसन्नता के साथ खाना परोसना चाहिए, और यदि वो मना करता है तो जबरदस्ती भी नहीं करनी चाहिए। इसी तरह से जो हमें भोजनावसर पर जो है शिष्टता का ध्यान रखना चाहिए। अनुशासन: अनुशासन शिष्टता का एक अनिवार्य साधन है। तो बच्चों, अनुशासन क्या है? शिष्टता का एक बहुत ही अनिवार्य साधन है। अनुशासन समाज में नैतिक नियमों का पालन करना भी हो सकता है।
किसी मंदिर, मस्जिद और ऐसी अन्य जगहों पर प्रवेश करने से पहले जूते बाहर रखना, सड़क की बाईं ओर चलना आदि अनुशासन के प्रमुख उदाहरण है। समय पर अपना काम करना, नियमित समय पर पहुंचना अनुशासन का पालन है। तो बच्चों, अनुशासन यानी कि डिसिप्लिन हम सब ने सुना होता है और हम सभी को उसका पालन करना चाहिए। जैसे कैसे कर सकते हैं? अगर हम किसी मंदिर में जा रहे हैं तो अपने चप्पलों को बाहर रखें। हम सड़क की हमेशा हमें हमेशा फुटपाथ पे ही चलना चाहिए, बीच सड़क पर नहीं चलना चाहिए। समय से सोना, समय से उठना, समय से अपने काम पूरा करना ही डिसिप्लिन होता है। व्यवहार, किसी सभा या बैठक में शोर मचाना, किसी वक्ता को अपनी बात कहने का मौका न देना अशिष्टतापूर्ण व्यवहार है। राष्ट्रगान के समय बैठे रहना, चलना बोलना भी अशिष्ट व्यवहार है। अपने मन को संयम में रखकर हमेशा काम करना शिष्ट व्यवहार है। शिष्टाचार से मन को प्रसन्नता मिलती है। तो बच्चों, व्यवहार की बात करें तो यदि किसी समारोह में कोई वक्ता अपनी बात कह रहा है, उसे कोई बात ना कहने देना भी अशिष्टता का व्यवहार है। साथ ही जब राष्ट्रगान होता है उस समय हिलना, डुलना, बोलना या कुछ भी चीज खाना भी अशिष्टता का व्यवहार है। हमें क्या करना चाहिए? हमें हमेशा अपने मन को संयम में रखकर शिष्ट व्यवहार करना चाहिए। और शिष्टाचार से क्या होता है? हमारे मन को प्रसन्नता मिलती है और हमारा जीवन भी सुंदर सा व्यतीत होता है। कहानी का सारांश, समरी ऑफ द स्टोरी। The text emphasizes the importance of etiquette and civility in social behavior. It contrasts the respectful behavior of Sonu, who greets people properly, with Raman, who does not. It underscores that politeness, such as using polite language and showing respect, is essential in various interactions. Etiquette involves not intruding on others' privacy, addressing people with proper titles, and being disciplined. Good manners also include proper behavior in public space and showing respect to elders and guests. तो बच्चों, हमने क्या पढ़ा इस चैप्टर में? इस पाठ में हमने पढ़ा कि शिष्टता कितनी अनिवार्य है, हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। हमें दूसरों से विनम्रता से बात करनी चाहिए, कठोरता से बात नहीं करनी चाहिए, अच्छा व्यवहार रखना चाहिए। अगर हम किसी पब्लिक प्लेस में जैसे पार्क, रेस्टोरेंट या कहीं पे भी, वहां पर भी हमें अच्छे से व्यवहार करना चाहिए। कुछ भी कूड़ा नहीं फेंकना चाहिए हर जगह। या फिर खाते समय भी हमने देखा कि किस तरह से हमें मुंह से आवाजें नहीं निकालनी चाहिए और दूसरों के सामने ऐसे जल्दी जल्दी नहीं खाना चाहिए। साथ ही अगर कोई हमारी मदद करता है तो उसका धन्यवाद करना चाहिए। जो हमने सारे पॉइंट्स यहाँ पढ़े। तो बच्चों, हमने जाना कि कितना जरूरी है हमारे जीवन में एक अच्छा शिष्ट व्यवहार होने का। शब्दार्थ, वर्ड मीनिंग। अनिवार्य, जरूरी, एसेंशियल। शिष्ट, सज्जन, पोलाइट, अभिवादन, आदर सत्कार करना, रेस्पेक्ट। कटुता, कड़वाहट, बिटरनेस। नियमित, रोज होने वाला, रेगुलर। प्रसन्नता, खुशी, हैप्पीनेस। अनुचित, जो उचित ना हो, इनएप्रोप्रिएट, अधीरता, जल्दबाजी या इम्पेशंस। उच्चारण करें प्रोनाउंस। व्यवहार, कर्कशता, स्वास्थ्य, रुचिकर, सम्मिलित, अशिष्टता, नम्रता। अभ्यास, एक्सरसाइज। जरा बोलिए, स्पीकिंग स्किल्स, यानी कि हमें बोलकर उत्तर देना है। प्रश्न 1, दिए गए प्रश्नों के उत्तर बताइए। आंसर्स द गिवन क्वेश्चंस। क, किसी बड़े व्यक्ति के बुलाने पर आप किन शब्दों का प्रयोग करते हैं? हम आप या आपको का प्रयोग करते हैं। ख, विनम्रता किन किन के प्रति होनी चाहिए? विनम्रता हमें अपनों से बड़ों, अपने से बराबर और अपने से छोटों के प्रति होनी चाहिए। ग, दूसरों की निजी बातों में दखल देना क्या कहलाता है? दूसरों की निजी बातों में दखल देना अशिष्टता कहलाता है। घ, शिष्टाचार से मन को क्या मिलती है? शिष्टाचार से मन को प्रसन्नता मिलती है। जरा लिखिए राइटिंग स्किल्स। प्रश्न 2, दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। राइट द आंसर्स टू द गिवन क्वेश्चंस, यानी कि हमें अब लिखकर उत्तर देने हैं।
क, सोनू सबका मन क्यों मोह लेता था? सोनू सबका मन इसलिए मोह लेता था क्योंकि वो शिष्ट व्यवहार करता था। ख, सभ्य नागरिक बने रहने के लिए हमें क्या क्या जानना चाहिए? तो सभ्य नागरिक बने रहने के लिए हमें शिष्टाचार के नियमों को जानना चाहिए कि हर जगह जो है शिष्टाचार अलग अलग होता है, जैसे विनम्रता से बात करना, अच्छा व्यवहार करना, अनुशासन लाना, धन्यवाद करना अगर यदि कोई आपके लिए कष्ट उठाता है, आपकी सहायता करता है, और भोजनावसर पर भी जो है अच्छे से भोजन करना, मुंह से आवाज नहीं करना और दूसरों को भी प्रसन्नता पूर्वक जो है भोजन परोसना। तो ये सारे ही क्या हैं, हमें सभ्य नागरिक बने रहने में मदद करते हैं। ग, शिष्टाचार के कौन कौन से गुण हैं? तो शिष्टाचार के गुण हैं विनम्रता, व्यवहार, अनुशासन, संबोधित, धन्यवाद। ये सारे ही जो हैं शिष्टाचार के गुण हैं। ये सारे ही जो हैं हमारे शिष्टाचार के गुण हैं। घ, धन्यवाद कब और कैसे देना चाहिए? धन्यवाद हमें तब देना चाहिए जब हमारे लिए कोई कष्ट उठाता है और हमारी सहायता करता है, और हमें उसे बोलकर धन्यवाद देना चाहिए, या फिर आप किसी उपहार के द्वारा भी किसी का धन्यवाद कर सकते हैं। र, विनम्रता और दीनता में क्या अंतर है? तो बच्चों, विनम्र का मतलब ये है कि हम विनम्र होके भी अपने स्वाभिमान की रक्षा कर सकते हैं, और विनम्र का मतलब ये नहीं होता है कि हम किसी की चापलूसी कर रहे हैं। और दीनता का मतलब ये है कि हमारे विनम्र व्यवहार को देखकर यदि कोई हमारे दीन भाव से देखे या फिर हमारी तरफ नकारात्मक रूप से बस, और दीनता का अर्थ है कि हमारे विनम्र भाव को देखकर कोई हमारी तरफ दीनता या फिर नकारात्मक रूप से हमें दया भाव से देखे, तो हमें इससे बचना चाहिए। यही इसका अंतर है। प्रश्न 3, दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फिल इन द ब्लैंक्स विद द गिवन वर्ड्स। तो बच्चों, यहाँ पे क्या करना है, हमें इनको फिल करना है। क, यदि कोई हमारी सहायता करते हैं तो हमें उन्हें डैश देना चाहिए। धन्यवाद। ख, विनम्रता और डैश में अंतर है। दीनता। ग, मनुष्य एक डैश प्राणी है। सामाजिक। घ, बस रेल की यात्रा के दौरान हमें डैश एम डैश को सीट देनी चाहिए। महिलाओं। जरा सोचिए। प्रश्न 4, वह कौन से नैतिक मापदंड है जिनसे सभ्यता और संस्कृति का निर्माण होता है? सोचकर बताइए। What are the moral standards that contributed to the creation of civilization and culture? Think and describe. तो बच्चों, आपको इसमें सोचना है कि वो कौन से नैतिक मापदंड है जिससे जो है सभ्य और संस्कृति का निर्माण होता है। आप सोचेंगे और आप लिखेंगे कि कैसे हमारी सभ्यता और संस्कृति का निर्माण होता है। जरा भाषा पर गौर कीजिए। लैंग्वेज स्किल्स। प्रश्न 5, सही मिलान कीजिए। मैच करेक्टली। क, सहायक के प्रति कृतज्ञता। ख, व्यवहार में विनम्रता। ग, वाणी में मिठास। घ, छोटों के प्रति स्नेह। ड़, बड़ों के प्रति आदर।
तो बच्चों ये हुआ आपका मैच करेक्टली। प्रश्न 6, दिए गए शब्दों से एक एक वाक्य बनाइए। क्रिएट अ सेंटेंस यूजिंग ईच ऑफ द गिवन वर्ड्स। तो हमें कुछ शब्द दे रखे, हम क्या करेंगे, इनसे वाक्य बनाएंगे। जैसे का संयम, संयम ये है, संयम का बनेगा हमें अपने मन में संयम रखना चाहिए। ख, अनुशासन, हमें हमेशा अनुशासन में रहना चाहिए। ग, विनम्रता, हमें हमेशा अपनों से बड़ों और छोटों के प्रति विनम्रता से व्यवहार करना चाहिए। मनुष्य जीवन के लिए शिष्टाचार का बहुत महत्व है। ड़, मेहमान, सोनू रमन के घर मेहमान बनकर गया। सोनू रमन के घर मेहमान बनकर गया। जरा रचनात्मक कार्य कीजिए। क्रिएटिव स्किल्स। प्रश्न 7, आप अपने से बड़ों के साथ कैसा व्यवहार करते हैं? 5 पंक्तियों में लिखिए। हाउ डू यू बिहेव विद दोज ओल्डर देन यू? राइट 5 सेंटेंसेस। तो बच्चे हमें 5 वाक्य लिखने हैं कि आप अपने बड़ों के साथ कैसा व्यवहार करते हैं, उन्हें आदर करते हैं या उनकी मदद करते हैं, किस तरह का व्यवहार आप अपने बड़ों के प्रति रखते हैं। आप 5 लाइनें उसके बारे में यहाँ लिखेंगे। तो इसी के साथ हुआ आपका ये पाठ पूरा। मिलते हैं अगली क्लास में।